हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो ये वीडियो जस्ट टेस्टिंग के लिए है। मैं जस्ट चेक कर रहा हूँ कि हेलमेट का वाइज़र ओपन करके ऑडियो कैसे आता है, उससे ज़्यादा कुछ नहीं। सो एक्चुअली गेट खुल गया है क्या? इतने लोग आ रहे जा रहे हैं, तो अभी ये पूरा टेस्टिंग हेलमेट वाइज़र खोल के कर रहा हूँ, जस्ट टू सी कि कैसे चल रहा है, कैसे कर रहा है, क्या है क्या नहीं है। बेसिकली वो टेस्ट के लिए है सिर्फ, तो मेरे को दिख नहीं रहा एक्चुअली में क्या है। सो अभी मैं इसका हेलमेट का वाइज़र बंद करके टेस्ट कर रहा हूँ। अभी हेलमेट वाइज़र बंद कर लिया। लेट्स सी हेलमेट वाइज़र बंद कर कैसे आता है, नॉइस कम हो रहा है या फिर मेरा पुराना वीडियो एक शूट किया था, उसमें थोड़ा वो आ रहा था। अभी कितना गाड़ी का स्पीड 20 है, अभी थोड़ा स्पीड बढ़ाऊंगा कि ताकि स्पीड में भी सही से आ रहा है कि नहीं चेक कर सकें। तो मेरे को पता भी नहीं कि रिकॉर्डिंग स्टार्ट हुआ है कि नहीं, देखना पड़ेगा। शायद रिकॉर्डिंग स्टार्ट नहीं हुआ है क्या? एवरीवन, सो अभी शायद रिकॉर्डिंग स्टार्ट हुआ फिर से। अभी है वाइज़र बंद है, तो वाइज़र बंद के साथ चेक कर रहा हूँ कि कैसे काम कर रहा है। तो बेसिकली ये पूरा स्टील प्लांट रोड है और डस्ट है एकदम। रोड देख सकते हैं आप, रोड सही है लेकिन डस्ट है। अभी देख रहे हो स्पीड मेरा 50 प्लस हो रहा है गाड़ी का, बट लेट्स सी कि स्टेबिलिटी कैसा है, इमेज क्वालिटी कैसा है, ऑडियो क्वालिटी कैसा है। क्योंकि मेरे को तो दिख नहीं रहा है ऑडियो, मतलब मेरे को तो सुनाई नहीं दे रहा ऑडियो। तो जस्ट फॉर टेस्टिंग पर्पस अभी पूरा ऑडियो बंद करके रिकॉर्ड कर रहा हूँ। शिट, कुछ तो हो गया। अभी मैं हेलमेट खोल के रिकॉर्ड करूँगा वापस से। अभी मैं वापस से हेलमेट खोल दिया। कुछ तो